वेलकम टू गज़ल गाइस उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। रिमेंबर 5th नवंबर, आपने सुना तो होगा 5th नवंबर गाय फॉक्स नाइट। ठीक है, यहाँ एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है, ये आप गूगल कर लीजिएगा। ठीक है, इसके लिए पूरे यूके के अंदर फायरवर्क्स होते हैं। ठीक है, जिससे पाकिस्तान में नहीं शब बारात, हालांकि कॉन्सेप्ट गलत है, हिंदुआना है, लेकिन फिर भी होता है। मैं आपको ले चलता हूँ एक ज़बरदस्त सी जगह पे जहाँ फायरवर्क्स हो रहे हैं। बिगेस्ट इशू जो है वो है कार पार्किंग का। ये एक विलेज है, इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टू पार्क हियर एंड यू सी ऑल बॉनफायर जो है ना वो हमारे सामने, और एवरीवन इज गोइंग देयर। वो देखें, वाह, अंधेरा हो चुका है और बिग बॉनफायर है ये एक ट्रेडिशन होता है। गाय फॉक्स जो है वो आप पढ़ लीजिएगा, जिसने पार्लियामेंट को उड़ाने की कोशिश की थी और उसके वो कामयाब नहीं हुआ, लेकिन उसकी वजह से ये नाइट मनाते हैं। तो गाइस मोस्टली मैंने ये अब म्यूज़िक लगाऊंगा अपना, क्योंकि यहाँ का जो म्यूज़िक है ये कॉपीराइट स्ट्राइक दे देगा मुझे अगर मैं बातें करता रहा तो चलें, ले चलता हूँ। यहाँ पे बंदे ही बंदे, पूरा विलेज सराउंडिंग द विलेज सब इकट्ठे हुए हैं। Oh yeah, but sorry. Quite weird. People standing. It's completely hosted. It's very. वो सामने Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep. 4, 3, 2, 1. रश गाइस, ऑल द विलेज अराउंड द विलेज सारे लोग इकट्ठे हुए हैं, सारे इकट्ठे हुए हैं। ये देखो, अब यहाँ से निकलना मुश्किल है। तो मेरे भाई ये था मेरा ब्लॉग, छोटा सा ब्लॉग, नॉट छोटा सा। आपने बहुत ज़्यादा फायरवर्क्स देखा, बहुत ज़बरदस्त किस्म का फायरवर्क्स देखा। उम्मीद आपको पसंद आया होगा। दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड हिट द बेल आइकन एंड डू व्हाटएवर यू वांट माय लव।